नज़ारे देख रहे हो आप कोटा बैराज के, और पानी की जो लहरें हैं वो देख रहे हो समुद्र की तरह उछाले मार रही हैं। बहुत ही ब्यूटीफुल नज़ारा है। लोगों का हुजूम लग गया है अब। और पानी की निकासी की जाती है यहाँ से। यार इस वक्त आप नज़ारा देख रहे हैं कोटा बैराज के, और लगभग 10 से 12 गेट खुल चुके हैं। पानी का फ्लो आप लोग देख सकते हैं कितना एकदम समुद्र की तरह लहरें निकल रही हैं। और चंबल रिवर फ्रंट का जो प्रोजेक्ट चल रहा था वो जलमग्न हो चुका है इस वक्त। चंबल रिवर फ्रंट का जितना भी ये पिलर वगैरह जो बनाए गए थे ये सब पानी भर चुका है। ये देख सकते हैं आप 10 दरवाजे खुले हुए हैं और पानी जो समुद्र की लहरें उठ रही हैं यहाँ से। ये चंबल रिवर फ्रंट का अभी तक का जितना भी काम हुआ था ये सब रोक दिया गया है, तो कुछ नहीं कह सकते। पानी का फ्लो अभी लगातार बना हुआ है, तो शायद ये जो स्ट्रक्चर बना है अभी तक का ये हो सकता है कि बह जाए। और ये सिनेमैटिक शॉट एंजॉय करो।